हाय फ्रेंड्स, तो ये है अमेजोन पे बिकने वाली 25,000 की ड्रिफ्ट कार जो कि काफ़ी ज़्यादा हैवी है और टोयोटा सुपरा का स्केल है। तो देखते हैं 25,000 इसके वसूल है या नहीं। और ये हमारा 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का रिमोट। लेट्स गो। तो ड्रिफ्ट तो काफ़ी अच्छी कर रही है 25,000 के हिसाब से। 4 व्हील ड्राइव है।